Friends, this is Vikram Prasad Baliawala in USA. In this video, I am presenting some wild birds. They are pheasants that I saw surprisingly in my yard, and I ran with my camera and recorded, which I'm presenting in this video. They are very rare. I have not seen before, and especially 7 of them. So I decided I must show these to you. Initially, I thought that they were turkeys, but I realized no, they were pheasants. So they were walking very fast. They were cylindrical. Turkeys are much large, as you will be seeing later, and they look very different, but all of them belong in the same family. जो मेरे हिंदी स्पीकिंग भाई हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए, मैं बहुत नेचर वॉच करता हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है वॉच करते हुए, पेड़ों को देखते हुए, बर्ड को देखते हुए, जानवरों को देखते हुए, और जो भी हो, फ्लावर को देखते हुए, पेड़ों को देखते हुए, और जिसको कि हम इसमें प्रेजेंट कर रहे हैं, यहाँ तक कि मैं अपने वेस्ट ब्लूफिन टाउनशिप में क्या हो रहा है, मिशिगन में क्या हो रहा है, उसको भी हम आपको दिखाने का कोशिश कर रहे हैं, ताकि आप समझ सकें कि हाँ, अमेरिका में, मिशिगन में, वेस्ट ब्लूफिन में या मेरे घर के आसपास में क्या होता है, और इसका नज़ारा हम भूलना नहीं चाहते हैं, तो इसलिए हम आप ये सब रिकॉर्ड करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो मुझे आशा है कि आप देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा, और मेरे एफर्ट को समझिएगा कि ये इन जंगली चिड़ियों को या जानवरों को, जैसे डियर हुए, इनका वीडियो लेना इतना आसान नहीं है, क्योंकि ये भागते रहते हैं, कहीं एक जगह पर रुकते नहीं हैं, और जब हम उनके पास जाते हैं तो ये दूर भागते हैं। दूसरी बात ये है कि ये लोग ओपन एयर में नहीं रहते हैं, ये रहते हैं वुड्स के भीतर में, और अभी वुड्स में तो पूरी लीव्स वगैरह भी नहीं निकली है, इसलिए वो छिप नहीं पाते हैं। तो बाद में जब काफ़ी पत्ते निकल जाएंगे, पेड़ घने हो जाएंगे, तो उनको छिपने में और आसान हो जाती है। दूसरी बात यह है कि इसमें हम फीमेल्स को नहीं देखे, यूजुअली इनकी फीमेल्स छोटी होती हैं, और मैंने कभी देखा नहीं है इनके साथ में, तो इसलिए बताना मेरे को मुश्किल है। और अंत में हम एक टर्की जो हमारे फ्रेंड के यार्ड में अंडा दी हुई है और उस पर बैठी हुई है, उसको हम दिखा रहे हैं अंत में, और जो टर्की है वो उसका फ़ोटो लिए हुए हैं, उसको भी हम आपको दिखा रहे हैं, ताकि आप समझेंगे कि टर्की कैसे दिखते हैं, ख़ास करके मेल। और देखिए, ये मेल है, और दूसरा जो हम फ़ोटो लिए हुए हैं पहले से अपन, वो फेजेंट हैं, तीतर है, बड़े तीतर। देखिए, ये मेल हैं, बड़े हैं, गोल मटोल है, हेवी होते हैं, तो ये टर्की हैं। और जो एक अभी आप देखिएगा, ये अंडा जो है, एक अंडे के ऊपर में मादा बैठी हुई है, फीमेल। इसमें जो है वो मादा कहीं गई थी घूमने के लिए या खाने के लिए, तब तक वो हमारे नेबर लिए हुए हैं, उन्हीं का लिया हुआ ये फ़ोटो है, और 20 अंडे हम गिने हैं इसमें। तो देखिए, ये कितने अच्छे से अंडे रखे गए हैं, उनको जो फीमेल है अभी देखिएगा कि उनके ऊपर बैठी हुई है, जब हम गए उनको देखने के लिए। तो सुनिए। Why don't you come close? Yeah, where? Look at that people. Oh, yeah, now I see. Oh my goodness. Don't worry, I won't disturb you. Turkey female, I will not disturb you, my dear. You are a wonderful mom. I just want to appreciate what you are doing. Wow. Mom, sit down. I won't disturb. I'm just coming close. That's all.
You are a wonderful mother. Oh. And she's sitting on how many eggs, Gary? Gary, how many eggs does she have? More than a dozen. Oh, wow. Usually they lay more than a dozen eggs.